तो अभी बॉक्स को ओपन करते हैं। इसको साइड पे रखते हैं और ये इसका कोई पाउच वगैरह है, बहुत ही ओरिजिनल क्वालिटी का। इसके अलावा कुछ केबल्स वगैरह, इसको भी साइड पे रखते हैं। और ये आ गया आपका माइक, बोया MM1। तो मज़ीद टाइम ज़ाया करने से पहले इसका साउंड टेस्ट करते हैं। Mic testing. Mic testing. Hello. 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 Mic testing. Mic testing. Hello. Hello. Mic testing. Hello.